अंबड औद्योगिक वसाहतीच्या सेंट्रल वेअरहाऊसच्या कोल्ड स्टोरेजमध्ये पंचवीस व्यापाऱ्यांनी सुमारे अडीच कोटी रुपयांचा माल ठेवला होता त्यात किराणा माल तांदूळ मिरची मसाले ड्रायफ्रूट्स अशा मालाची साठवणूक करण्यात आली आहे दरम्यान केंद्रीय वखार महामंडळानं हे गोदाम गाझियाबाद येथील ठेकेदाराला भाडे तत्वावर दिले होते मात्र ठेकेदारानं भाडे थकविल्याने महामंडळानं किराणा मालाला सील लावले या पार्श्वभूमीवर एका दिवसाच्या नोटीसीवर किराणा मालाचा लिलाव करण्यात येणार आहे वास्तविक प्रकरण न्यायप्रविष्ट असताना ही बाब बेकायदेशीर असल्याने व्यापाऱ्यांनी कोर्टात धाव घेऊन स्थगिती मिळवली परंतु स्थगितीची मुदत संपताच आता पुन्हा ई लिलाव जाहीर झाल्यानं व्यापारी वर्ग संतप्त झालाय त्यातच त्यांनी गोदामाकडे धाव घेऊन व्यवस्थापकांना निवेदन देण्याचा प्रयत्न केला मात्र व्यवस्थापकाने सर्व व्यापाऱ्यांना दुर्लक्षित करून हाकलूनच दिले तेव्हा व्यापाऱ्यांनी पोलीस प्रशासन आणि निमा तसेच आयमा घटने या दिली। आप सबको नमस्कार मैं नासिक के अन्य बहुत सारे व्यापारी है एकजुट हम लोग सब यहाँ पे मिले हैं। सबके बिहार में एक ही बात बोलूंगा ये पीछे आप देख रहे सेंट्रल वेयर हाउस कॉरपोरेशन है जो गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है यहाँ पर आरजीवीएम फूड प्रोडक्ट्स एल एल पी एक जिसके प्रोपराइटर है वैभव अग्रवाल जो रेंटल बेस पे यहाँ का कोल्ड स्टोरेज चलाया कर देते हैं और आरजीवीएम फूड प्रोडक्ट्स ने कम से कम 28 से 32 लाख रुपए का यहाँ पर रेंटल नहीं देने के कारण सीडब्ल्यूसी ने सेंट्रल वेयरहाउसिंग कॉरपोरेशन ने यहाँ पर सब पार्टियों का माल आउटवर्ड सबका रोका है इसमें बहुत सारे मजबूर व्यापारी हैं जैसे सीसी अकाउंट करके बैंक से कर्जा लेके माल खरीद किया किसने कुछ किया कोई कैसे कैसे घर चलाते अपने बहुत सारे मजबूर है किसका तीस लाख का माल है किसका एक करोड़ का माल है किसका पचास लाख का है किसका लाख रुपए का है तो आज की तारीख में अभी जस्ट कल के दिन पेपर में नोटिस दिया गया सी सी के थ्रू और आ, सारे व्यापारियों का माल ऑक्शन के लिए निकाला जा रहा है और ऑक्शन का डेट कल है बस यहाँ पर सब लाचार व्यापारी है सब अपनी अपनी तकलीफ सामने लेके आए है कि ये आज की तारीख में हो यह रहा है सीडब्ल्यूसी बड़ी बात है कि आरजीवीएम जो दिल्ली की पार्टी है जो कोल्ड स्टोरेज रेंटल बेस पर चलाता था, था इन दोनों के बीच में डिस्प्यूट चल रहा है जिसकी वजह से सारे व्यापारियों को भुगतान करना पड़ रहा है आज सबसे बड़ा मुद्दा यह है कि ये व्यापारी वेपर, इनकी तकलीफ कहां और किधर किसको जाके सुनाए बस इतनी विनंती है कि इसमें से रास्ता निकले जितने व्यापारी है लाखों रुपए का माल यहां पर कोल्ड स्टोरेज में है जिसका माल उसको जिसको मिल जाना चाहिए ये सबसे विनंती एक ही एकही सांगितलंय की बाबा हे सगळं पेरिशेबल गुड्स आहेत याच्यात आम्ही थर्ड पार्टी आमचा याच्याशी काही संबंध नाही आम्हाला हे माहिती सुद्धा नव्हतं आणि आरजीएम ने हे अचानक केलं आमच्या कोणत्याही व्यापाऱ्याला माहित नव्हतं की त्याचा आणि याचा डिस्प्यूट आहे तरी त्यांनी माल घेतला सीडब्ल्यू सी ने पण आमचा माल घेतला किंवा त्यांनी सांगितलं असतं की बाबा चला तुम्ही हे आर जीएमचा नामचा डिस्प्यूट आहे तर तुम्ही हा माल ठेवू नका तुम्ही घेऊन जा किंवा काहीतरी आम्हाला सोल्युशन दिलं असतं कि तुम्ही एवढ्या दहा दिवसात पंधरा दिवसात एक महिन्याची नोटीस दिली असते आम्हाला सगळ्या व्यापाऱ्यांना कि आरजीएम जी ते, त्यांचं म्हणणं आहे की नाही तो माल आर जीएमचा आहे तुमचा काही संबंध नाही तर आता काय करायचं आम्ही सगळे लाचार झालेलो आहे अक्षरशः म्हणजे सर हम सब मसाला व्यापारी है हैं और जो भी मटेरियल इसमें रखा हुआ है सी डब्ल्यू ओर सब फूड आइटम है और सब पेरिसेबल आइटम है और जल्दी जल्दी खराब हो सकता है हमारी यही विनती है कि हमारा मटेरियल जल्दी मिले अब सी डब्ल्यू सी और आरजे बी एम के बीच में डिस्प्यूट है लेकिन मटेरियल हमारा सेल आउट कर रहे हैं और उसके लिए हमको केवल दो दिन का ही नोटिस दिया गया है और जो भी अगर सी डब्ल्यू सी को रिकवरी करनी है तो उनको से करनी चाहिए लेकिन वो हमारा माल जो सेल आउट कर रहा है कुछ व्यापारियों ने जिन्होंने लोन लेके किया तो वो तो उनका नुकसान होगा तो इसके लिए आप आरजे बी एम से सी डब्ल्यू सी बात करें ना मैं इतना ही कहना चाहता हूँ केंद्र राज्य सरकार ने पावीन दखल घी जाता यावेळी नाशिक शहरातील सर्व व्यापारी उपस्थित होते प्रतिनिधी गुड्डू शेख दिशा न्यूज नाशिक